हेलो दोस्तों, इंडियन जॉब्स फाइट यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, एसएससी सीएचएसएल 2021 टाइपिंग टेस्ट रिजल्ट जारी कर दिया गया है, जैसा कि हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो कैसे आपको अपना रिजल्ट डाउनलोड करना है, पूरी जानकारी के लिए वीडियो को शुरू से अंत तक देखते रहिए। और अगर आप चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम प्रत्येक नोटिफिकेशन की वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचाते रहते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आपको गूगल पर सर्च करना है सरकारी रिजल्ट, और सरकारी रिजल्ट सर्च करने के बाद आप रिजल्ट के ऑप्शन में आएंगे और रिजल्ट के ऑप्शन में आकर आप देखेंगे तो आपको दिखाई देगा एसएससी सीएचएसएल 2021 स्किल टेस्ट रिजल्ट। यहाँ पर क्लिक करना होगा। लिंक पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस नज़र आएगा। आप देख सकते हैं एसएससी कंबाइंड हायर सेकेंडरी लेवल सीएचएसएल रिक्रूटमेंट 2021 स्किल टेस्ट रिजल्ट। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद आप देख सकते हैं स्किल टेस्ट रिजल्ट अवेलेबल 18 मार्च 2023, यानी कि आज के ही डेट में इसकी स्किल टेस्ट रिजल्ट आ गया है। तो आप देख सकते हैं डाउनलोड स्किल टेस्ट रिजल्ट, लिस्ट फर्स्ट, लिस्ट सेकंड और लिस्ट थर्ड, 3 लिस्ट हैं। इसमें आपको जौन सी भी लिस्ट डाउनलोड करनी है उसी पर क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आपके सामने आपकी पीडीएफ डाउनलोड होकर आ जाएगी। तो इस प्रकार से आप अपने रिजल्ट को चेक कर सकते हैं। पूरी पीडीएफ आपके सामने डाउनलोड होकर आ जाएगी। आपका रोल नंबर, नेम, सभी सीरियल नंबर आप अपना चेक कर सकते हैं। पूरी पीडीएफ आपकी डाउनलोड हो जाएगी और अपना नाम आप चेक कर सकते हैं लिस्ट में आप क्वालिफाई हुए हैं या नहीं। तो दोस्तों, वीडियो कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें, और चैनल पर नए हैं और ऐसी जानकारी सबसे पहले देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।